हेलो दोस्तों, सृजन से साधना तक में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपको एक नुस्खा बता रही हूँ। काढ़ा तो वैसे हम सब अपने घर में बनाते हैं। मैं जैसे बनाती हूँ मैं वो शेयर कर रही हूँ आपसे। तो आप पानी ले लीजिए अपने हिसाब से, जैसे मैंने 1.5 गिलास पानी लिया है। दालचीनी का पाउडर, सौंठ का पाउडर, काली मिर्च और लौंग। दालचीनी का पाउडर और सौंठ का पाउडर है इसलिए आप डायरेक्ट डाल दीजिए पानी में। काली मिर्च और लौंग को क्रश कर लेंगे। उसके बाद इसको आप डाल दीजिए डायरेक्ट। देखिए ये थोड़ा सा ज़्यादा ही लग रहा है, हिसाब से ही डालेंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा तीखापन आ जाएगा। अदरक को भी कूट लेंगे। यहाँ तुलसी पत्ता नहीं है मेरे पास, नहीं तो तुलसी पत्ता भी डाला जाता है। कंजेशन कफ इसको हम बॉईल करते रहेंगे जब तक कि पानी इसका इवेपोरेट ना हो जाए, थोड़ा जल जाए और गाढ़ा सा हो जाए। गैस ऑफ कर देंगे। देखिए इसकी क्वांटिटी काफ़ी कम हो गई है और अब हम इसे छान लेंगे। ये रेडी है देसी